ये गाड़ी बंदा वही लेके आता है, ठीक है, जो क्या बताऊं आपको, ये गाड़ी उसके लिए, सिर्फ अपने इस मन को शांत करने के लिए, क्योंकि यार ये जब रोड पे निकलती है ना, इससे भी ज्यादा लोग इसे देखते हैं, ठीक है। तो बहुत ही दमदार गाड़ी है। इसके लुक्स है, आपके इसके इंजन, इसके फीचर्स और इसके उसके कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो इतनी दमदार नहीं है, लेकिन इसके लुक से ये इससे भी ज्यादा दमदार है, ठीक है, मैं बता रहा हूँ।